घने जंगल में जीवन का एक संगीत जागता है। क्योंकि सभी जानवर स्वतंत्र रूप से घूमते हैं, उनकी सद्भाव जल्द ही टूट जाएगी। एक शांत दिन अशांत हो जाता है, क्योंकि पानी के किनारे एक शेर और एक हाथी के बीच विवाद भड़क उठता है। जंगल में उनकी दहाड़ गूंजती है, जिससे छोटे जीवों पर डर की छाया पड़ती है। जंगल के हृदय में बुद्धिमान उल्लू अपने आसन से व्यस्त दुनिया का सर्वेक्षण करता है। उल्लू जानवरों को इकट्ठा करता है, जो अपनी बुद्धि प्रदान करने के लिए तैयार है। उल्लू घोषणा करता है, यह जंगल हम सभी का है और पानी भी। यदि हम इसे एक साथ सद्भाव से उपयोग करते हैं तो हर कोई खुश होगा। जंगल के हृदय में जानवरों के एकजुट होने पर एक गहरा समझौता होता है, जो साझा करने और संजोने की प्रतिज्ञा करते हैं। शेर और हाथी अपने अंग फैलाते हैं, जो जंगल की नई सद्भाव का प्रतीक है। प्यार और संतुलन जंगल में भर जाते हैं, क्योंकि जानवर खुशी के नृत्य और गीत के साथ जश्न मनाते हैं।